दोस्तों क्या आपको पता है कि पृथ्वी पर एक ऐसा झील पाया जाता है जिसमें मनुष्य हो या पक्षी स्नान करने पर पत्थर में तब्दील हो जाता है। अगर आप नहीं जानते हैं तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में। ये झील अफ्रीका के ट्रांजेनिया में स्थित है। ये झील किसी भी मनुष्य या पक्षी को बर्फ में तब्दील कर देता है। दरअसल इस झील का नाम नाइट्रोजन लेक है। इस झील में लोग या पक्षी इसलिए बर्फ बन जाते हैं क्योंकि इसके बगल में एक्टिव वोल्केनो है जिसके अंदर से सोडियम कार्बोनेट रसायन निकल कर इसमें मिल जाते हैं। इसी वजह से इसका तापमान 60 डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है और यहाँ का पीएच वैल्यू 10.5 हो जाता है, जो कि बहुत ही खतरनाक होता है और इसीलिए पक्षियाँ यहाँ पर आती है तो बर्फ में तब्दील हो जाती है। दोस्तों इसी प्रकार के साइंस के नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और कमेंट बॉक्स में बताएं क्या आप इस झील को जानते थे।